बीच के लिए निकल चुके हैं। हम लोग वाटर स्पोर्ट्स के लिए जा रहे हैं। मिलते हैं वाटर स्पोर्ट्स पे। माताश्री, आपको कुछ बोलना है? यस, अब फटाफट से बहुत सारी मस्ती, बहुत कुछ सीखा है, अभी बहुत कुछ करना है, अभी जाके वाटर स्पोर्ट्स करना है, फिर वहाँ से फटाफट से वापस आके बिजनेस सेमिनार के लिए अगेन तैयार होना है, रिवॉर्ड फंक्शंस के लिए वेरी एक्साइटेड। सो चलो चलते हैं, वाटर स्पोर्ट्स करते हैं वापस से समुंदर की लहरों में। तो हम जा रहे हैं वाटर स्पोर्ट्स के लिए। आफ्टर बिजनेस वीक वी आर गोइंग टू बीच। क्या हमारा बिजनेस वीक हुआ था। ये हमारी रात की बहुत जोर से बहुत मजा आने वाला है। तैयारी लग रहा है, कुछ ऑसम फील आने वाला है यहाँ पे। वाओ, इट वाज ग्रेट एक्सपीरियंस। सो हम बीच पहुंच गए हैं। लव यू। गाइस, हम लोग बीच पे पहुंच चुके हैं। एंड ब्यूटीफुल व्यू, सीरियसली ब्यूटीफुल। सी दिस व्यू। खुशी योगा कर रही है, पानी समाधि ले लियो लग रहा है खुशी। वाओ, शाम को पार्टी है। बैठे रहो, वेव्स नहीं है। वेव्स नहीं है। खुशी एक्सपीरियंस शेयर करो, कैसा लगा? हाँ? कैसा लगा खुशी? बहुत अच्छा लगा। हम नहीं करेंगे खुशी। हाँ, थैंक यू खुशी, ऐसा बोल के मेरा दिल खुश कर दिया तुमने। और एक बार ही चले जाओ। हाँ, खुशी तो दोबारा भी तैयार है जाने के लिए। हो, मेरे पैर कहाँ गए? ये देखो मेरे पैर। अब हम जा रहे हैं इनको धुलने। ये लहरें आई और मेरा पैर धो दिया।